भैया तूने मम्मा को देखा है क्या? मम्मा तो बाजार गई है मेरे लिए नए नए कपड़े लाने के लिए। तब तो मम्मा मेरे लिए भी नए कपड़े जरूर लेके आएंगी। नहीं भैया ये अच्छा नहीं लग रहा, कुछ अच्छा से दिखाओ ना। ये देखिए मैडम, ये आपके बेटे पे बहुत अच्छा लगेगा। हाँ ये तो मेरे किट्टू पे बहुत अच्छा लगेगा, इसे पैक कर दो भैया। पता नहीं कहाँ रह गई है मम्मा, अभी तक नहीं आई है। जब देखो तो छटपटाने ही लगती है। देखना मम्मा तेरे लिए कुछ नहीं लेके आएगी। मैं परेशान हो रही हूँ ना, तुझे उससे क्या? थैंक यू सो मच मैम, अगली बार दुकान पे जरूर आइएगा। ओके भैया, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। मम्मा आपने मुझे बताया भी नहीं और अकेले ही मार्केट चले गए। मैं जल्दी में थी बेटा, और वैसे भी तू तो सो रही थी ना। ये देख किट्टू तेरे नए नए कपड़े। ये तो बहुत अच्छा लग रहा है मम्मा, जब मैं इसे पहनूंगा तो बहुत स्मार्ट लगूंगा। और मेरे लिए आप क्या लेके आई मम्मा? आज तो मैं तेरे लिए कुछ नहीं ले पाई चीकू, मैं ना तेरे लिए किसी और दिन ला दूंगी, ठीक है? मम्मा तो मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करती,